अच्छा आज तो 4-5 दिन पहले ते वो भी मैं आप साफ खलोता कि मैं उमर भाई अपनी चिंता मैं कि यार मेरी अपनी बंदा करो क्या करूँ को पैसे देना ते रहना तो नहीं देना तो बिचो एक बार हाथ कटे मैं जाने के बाद तो बंदा जाने क्योंकि थोड़े लोग जरे टूटा ग्रां दा माहौल है उस चार बंदे अपनी इज्जत प्यारी होनी ये केड़े कूलर हैं नवे आए मैंने सारे वो डिजाइन मूड डाटा यूनिवर्सल जेड़ा पीछे खड़े हैं ना उस में जो हुई नहीं वो ही बात थी वो तो सुखे रहने का कल दो दड़ में बड़ा तंग की था नहीं बहुत शुक्र आई बार मारना अच्छा स्कैन लंबे पे आवा देख तो गया लेटर सेटअप लाना है बात कल कैसे सेटअप मैंने आज ना सुविधा है अब तो बता रहा 2 पेमेंट काम ही कितना सेटअप पर प्लान और सिस्टम डिस्क्राइब मारा एक दो बार सारा दिखा ये लखना दे मुंबई मान बड़ी बता 5-6 आप माल स्टार्ट की तो नहीं मौके मौके देते नहीं बस तू उन्होंने पैसे हुए ना अपने हमने पे हमने किससे नहीं एक सिस्टम ही नहीं ना 500 रुपए तकरीबन लाख रुपए था हर बंदे को मैं ये बयान की कम अच्छे टाइम में ये 12 लाख रुपए नहीं तो मैं बात नहीं आ रहा